हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। फिर से एक नया फिशिंग वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज यहाँ पर मछली पकड़ेंगे। पिछले बार भी हम लोग यहाँ पर मछली पकड़े थे। अगर उस वीडियो को आप लोग अभी तक नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। आज फिर से यहाँ पर मछली पकड़ेंगे। पिछले बार भी अच्छा मछली हम लोग पकड़े थे, और यहाँ पर कितना मछली है ये तो पकड़ने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दो, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो के बारे में कुछ ओपिनियन देना है तो कमेंट जरूर करना।